तो भाई चेन्नई लोकल की आपको दिखा देते हैं। चेन्नई लोकल कैसी दिखती है। ये चेन्नई लोकल अभी खाली पड़ी है। इसकी ये 10 रुपये की टिकट है। आपको कहीं भी जाना हो 10 रुपये की टिकट है चेन्नई लोकल की। ये देखिए पास से पूरी खाली पड़ी हुई है। 10 रुपये में आप कहीं भी जा सकते हैं लोकल में बैठ के। देखिए चेन्नई लोकल ये सेंट्रल से और ना ये नेक्स्ट स्टेशन भी दिखाता रहता है कहाँ पे है। तो काफ़ी सही ट्रेन है।